आने से पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता चलो कि मेरा भाई आप मंडी में आते हैं, वीडियो आप मेरी देख के आते हैं, लेकिन यहाँ पे वो रेट नहीं मिलता। वो क्यों नहीं मिलता, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। आप आएँ यहाँ पे ख़ुद ख़रीदारी करें, किसी के साथ आपने नहीं आना कि कोई अगर आपको कह दे कि भाई आ जाए मैं आपको ख़रीदारी करवा कर देता हूँ या आपने क्या लेना है, तो आपने उनके साथ नहीं जाना। खुद जाएं भाई, जिसने रस्सी पकड़ी होती है, जिसने मालिक होता है, जो उनके साथ डील करें। अगर कोई बंदा आपके साथ आ गया तो वो समझ ले आपको 5 से 10 हज़ार फ़ी जानवर महंगा मिलने वाला है। तो इस चीज़ों से बचें। मैं अब हर वीडियो में आपको बार बार इसीलिए बताता हूँ कि ताकि आपका फ़ायदा हो, आप यहाँ पे आएँ और आपको मुनासिब ख़रीदारी में जानवर मिल सकें। अभी वीडियो में भी जो रेट बता रहे होते हैं, जब आप कॉल करेंगे इंशाल्लाह ये फुल फाइनल रेट नहीं होते। फुल फाइनल तब होते हैं जब आप मौके पे आते हैं या जब आप कॉल करके उनसे डील करते हैं, तब ये फुल फाइनल हो जाते हैं माशाल्लाह। ये लड़का एक बुला रहा है, ये चीज़ आपको चेक करवाता हूँ, बाकी वीडियो के साथ रहे माशाल्लाह। क्या मांग रहे हो भाई इसका? फाइनल भाई जितने का आपने देना है। चीज़ माशाल्लाह अच्छी है, ये आप चेक कर लें, लाख क्वालिटी। 40 हज़ार का। गर्मी बहुत ज़्यादा है मेरा भाई, आप चेक कर सकते हैं, पसीने आए हुए हैं लोगों को। तो बाकी 40 हज़ार 35 हज़ार 35 तक बन जाएगा ये। 40 ज़्यादा है, जितने का आपका सेल हो जाए। मैं भी ये कहता हूँ 36 हज़ार भाई कह रहा है, लेकिन 35 तक भी बन जाएगा। नंबर आपको लेके देता हूँ माशाल्लाह, चीज़ आप चेक कर लें। बाकी आप इस नंबर पर रब्ता करें तो आपको मुनासिब कीमत पे ये जानवर मिल सकते हैं। जो नंबर मैं आपको लेके देता हूँ, डायरेक्ट आपको मालिक हज़रात का नंबर लेके देता हूँ ताकि इसमें आपको फ़ायदा हो। मैंने कभी भी अपना नंबर नहीं बताया कि आप मुझसे रब्ता करें, मैं आपको लेके दूँगा, ये गलत बात होती है मेरा भाई। आप जिस किसी की भी वीडियो देख रहे हैं तो आप कोशिश करें जो मालिक हज़रात है डायरेक्ट उनसे ही आप रब्ता करें। बाकी अक्सर कम ही लोग हैं जो देते हैं नंबर। तो मोबाइल नंबर बता दें अपना। 314 ये भाई का नंबर है, इस पर आप रब्ता करें, इंशाल्लाह प्यार मोहब्बत हो जाएगा। क्या मांग रहे हो मोल इसका? फाइनल 26 हज़ार का वो भी है, वो भी आपको चेक करवाता हूँ माशाल्लाह से। फाइनल मोली कितने ज़्यादा से प्यार मोहब्बत वाला रेट, ताकि देखने वाले को फ़ायदा हो। 25 हज़ार का। 25 हज़ार का। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 3010-628। क्या मांग रहे हो? माशाल्लाह एक भेड़ आई हुई है अच्छी क्वालिटी की, ये भी आपको चेक करवाता हूँ, वो सही नकोड़े में आ रही है, देख लो। क्या मांग रहे हो भाई? फाइनल 25 हज़ार का। नंबर आपको लेके दे दिया है माशाल्लाह। ये चीज़ चेक कर ले, नकोड़ा इसका देख ले माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। कितने की है भाई? 90 ज़्यादा है, जितने की देनी है वो कीमत बता दो। फुल फाइनल प्यार मोहब्बत हो। 75 भी ज़्यादा है। 70 हज़ार की। 70 हज़ार की। गब्बन कन्फर्म है या खाली है? कन्फर्म गब्बन है मेरा भाई, नकोड़ा इसका देख ले माशाल्लाह, खूबसूरत। ये ब्रीड क्वालिटी की है माशाल्लाह। इस तरह की चीज़ें रखें और अच्छा ब्रीडर दिलवाएं, इंशाल्लाह इसमें आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0347 3014 653। क्वालिटी चेक करें, ये है ओरिजिनल ब्रीड। ये आप देखें ना, फुल कंबर की मंडी में इस तरह की क्वालिटी के बच्चे आप अगर लेना चाहते हैं तो आपको मिल सकते हैं माशाल्लाह। ये नकोड़ा देख ले, इसका प्योर कक्के गुलाबी में बनने वाली चीज़ है माशाल्लाह। लेंथ इसकी चेक कर लें और क्वालिटी देख लें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, दूसरी साइड से भी चेक कर लें। ये होती है बनने वाली चीज़, शौक वाली माशाल्लाह से। क्या मांग रहे हो इसका? फाइनल 55 हज़ार का। ये आप देखें ना, क्वालिटी वाली चीज़, जिससे भी आप लेंगे ना तो डिमांड इसी तरह ही करते हैं माशाल्लाह से। बाकी चीज़ अच्छी है, बनने वाली चीज़ है, हर पॉइंट में पूरा आ रहा है माशाल्लाह। ये दोनों खूबसूरती चेक कर ले। बकाया मज़ीद कॉल करें, इंशाल्लाह कॉल पे प्यार मोहब्बत हो जाएगी। मोबाइल नंबर बता दे भाई अपना। 0346 3010 628 ये भाई का नंबर है माशाल्लाह। ये आ रहा है लाख क्वालिटी का, ये भी अच्छी नकोड़े में आ रहा है। खूबसूरती चेक कर लें, इसका निशानों से भी देख लें माशाल्लाह। दोनों साइडों पे आंखों पे बराबर के निशान हैं। क्या मांग रहे हैं इसका? फाइनल 35 हज़ार का। 35 हज़ार का भाई फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। चीज़ चेक कर लें, खूबसूरती भी देख लें इसके। ये मंडी देरा गाजी खान से तकरीबन 60 किलोमीटर के फासले पे तौसे रोड पे लगती है। इस पे आप आएँ, ख़रीदारी करें, कोशिश करें कि ख़ुद ख़रीदारी करें। और अगर आप लोकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट्स करें, मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, इस पर आप व्हाट्सएप करें, इंशाल्लाह मैं आपको लोकेशन बता दूँगा। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। क्या मांग रहे हो भाई?
45,000 फाइनल है। 40 का 40,000 का 40,000 भाई डिमांड कर रहा है। ये देखे ना, ये क्वालिटी वाले हैं। इंशाल्लाह वो नॉर्मल में भी आपको चेक करवाऊंगा जो थोड़े से कम रेंज वाले हैं। इसका नकोड़ा आप देख लें, खूबसूरती भी चेक कर लें माशाल्लाह। मोबाइल नंबर बता दें। 0346 30 10 628। ये फाइनल कितने तक बनेगा? प्यार मोहब्बत वाला रेट फरीद भाई। अरे पठान भाई, प्यार मोहब्बत के लिए 38,000 का लगेगा। 38,000 का। ये कितने महीने का होगा? तकरीबन 2-2.5 महीने का। 2-2.5 महीने का है माशाल्लाह। अच्छी हाइट लेंथ में है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये बनने वाली चीज़ है माशाल्लाह। और ये आ रहा है थोड़ा सा नॉर्मल। ये इसकी क्या डिमांड है? फाइनल 17,000 का। ये देखें ना, ये क्वालिटी के पैसे होते हैं। ये थोड़ी सी नॉर्मल में आ रहा है, 17,000 का कह रहा है। ये छोटा है, अभी दूध शूध पिएगा। चारा तो नहीं खा रहा अभी? चारा खा रहा है, चारा खा रहा है। 1 महीने से तो कम होगा ये। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0310 99 16 786। 786 माशाल्लाह। ये चीज़ चेक कर लें, ये अच्छा बना रहा है। ये देखें क्या मांग रहे हैं इसका? 36,000। देना कितने का है? 32,000। प्यार मोहब्बत 30,000 का। कितने महीने का है ये? 2 माह का। तकरीबन 2 माह का होगा ये। आप बच्चा चेक कर लें, नकोड़ा इसका देख लें माशाल्लाह से। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 643। ये फाइनल है या प्यार मोहब्बत होगा? ये फाइनल कह रहा है, लेकिन तो ये जोड़ा चेक कर लें माशाल्लाह। क्या मांग रहे हो भाई? जोड़ा 40,000। फाइनल 30,000। प्यार मोहब्बत 30,000 का। 30,000 का फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। ये आप चेक कर लें। दोनों अभी छोटे हैं, दूध पी रहे हैं। मोबाइल नंबर बता दें। 14 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह ये चेक कर लें, ये भी लाके क्वालिटी का आ रहा है। क्या मांग रहे हो भाई? फाइनल 60,000। क्यों आज नाराज़ हो रहे हो? चीज़ भी आज अच्छी लगी। 60,000 बताया है कि प्यार मोहब्बत करे ना। चीज़ अच्छी है माशाल्लाह, लेकिन कीमत भी थोड़ी प्यार मोहब्बत वाली हो जाए। इस तरह के बच्चे की लाख रुपए डिमांड करते हैं वहाँ। दोस्तों आपने चेक करके बताना है। ये भाई 60,000 कह रहा है चीज़ अच्छी है और हम दूर से लेके आते हैं। बाकी रेट कैसा कर रहा है वो आप दोस्तों ने कमेंट्स करके बताना है। मज़ीद प्यार मोहब्बत होगा या नहीं? इंशाल्लाह। कितनी हो जाएगी? 1,000-2,000 तक। 1,000-2 तेरे मुँह तो नहीं पौंदा यार, कोई चंगी गाल कर। आपका भी तो डेली का काम है ना, खरीदो फरोख्त। आप चेक करें कौन सी चीज़ माशाल्लाह अच्छी है, लेकिन डिमांड भी थोड़ी अच्छी हो जाए तो इंशाल्लाह। बाकी नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं भाई का, इस पर रब्ता करें। प्यार मोहब्बत जो है वो कॉल पे हो जाएगी। मोबाइल नंबर बता दें अपना। मोबाइल नंबर बता। 0312 अच्छा, अगर कोई दोस्त मेरा रब्ता करता है, प्यार मोहब्बत कितने तक हो जाएगा? एक ही कमी पेशी ना हो जिसमें। फुल फाइनल एक ही डिमांड। 55,000 का भाई कह रहा है। उम्र कितनी होगी इसकी? तकरीबन 2 महीने। 2 महीने का होगा मेरा भाई। ये आप चेक करें, मंडी में आपको हर क्वालिटी में यहाँ से मुंद्रा मिल सकता है। ये देखें माशाल्लाह, चीज़ चेक कर लें। क्या मांग रहे हो? 45 फाइनल 38,000। 38 भी ज़्यादा है। चीज़ चंगी है ना, लेकिन 38,000 है यार। ये भी देख लेना। अच्छा दोस्तों 38,000 कह रहा है, लेकिन मज़ीद भी प्यार मोहब्बत हो जाएगा। आप चेक कर लें। बाकी रेट मंडी के कैसे जा रहे हैं। चीज़ें जो थोड़ी सी क्वालिटी वाली होती हैं वो थोड़ी महंगी होती है मेरा भाई। जो नॉर्मल में होती है वो भी आपको चेक करवाऊँगा जो सस्ते होते हैं। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 17 अच्छा, अगर कोई दोस्त रब्ता करता है प्यार मोहब्बत कितने तक हो जाएगा? फुल फाइनल एक ही, जितने का आपने मंडी में सेल करना है वो। 36 से कम नहीं होगा? 36 से भाई कह रहा है कि कम नहीं होगा। अच्छा माशाल्लाह मेरे भाई, ये जोड़ा चेक कर लें, गुलाबी में आ रहा है। क्या मांग रहे हो भाई? 55,000 फाइनल 1 लाख के 55 एक का मांग रहे हो। अभी 50,000 50,000 भाई कह रहा है, लेकिन मज़ीद प्यार मोहब्बत हो जाएगा। चीज़ें माशाल्लाह अच्छी हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। दूर प्योर कके गुलाबी में आ रहे हैं। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0321 63 76 482। देने कितने के हैं? आप ये कीमत बता दें। लगा दूंगा। प्यार मोहब्बत होता है ना, जितने का आपने सेल करना है। कर दूंगा 1000 दिखेरी गाल है यार। कार को चार्जेस छोड़ दूंगा। अच्छा दोस्तों आपने बताना है, ये आप चेक कर सकते हैं। 50,000 भाई कह रहा है, लेकिन 1000 कह रहा है। छोड़ दूंगा, कीमत थोड़ी ज़्यादा कर रहा है। ये चेक कर लें। क्या मांग रहे हो?
मंगते 32,000 का फाइनल फाइनल 28,000 बच्चा दे एक माशाल्लाह की 28,000 में भाई कह रहा है, लेकिन मज़ीद भी प्यार मोहब्बत हो जाएगा। मोबाइल नंबर बता दें। 0316 71 64 700। अच्छा, अगर कोई दोस्त रब्ता करता है फुल फाइनल कितने तक देंगे? एक ही कमी पेशी ना हो, कितनी हो जाएगी? कॉल पे हो जाएगी कमी पेशी मेरा भाई, कीमत थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन ये चीज़ चेक कर लें। क्या मांग रहे हो? फाइनल फाइनल 22,000 में ये चेक कर लें। नंबर वही है जो आपको लेके दे दिया लड़के का। ये कितने का है? फाइनल फाइनल एक ही बात, जितने का आपने मंडी में सेल करना है। 18,000 का 18,000 का भाई, ये चेक कर लें। फीमेल है? अच्छा, ये फीमेल है। फीमेल थोड़ी सी सस्ती होती है, लेकिन ये थोड़ा सा महंगा कह रहे हैं। अच्छा, आपको बड़े मुंदरे चेक करवाता हूँ इस साइड पे। माशाल्लाह ये दाना चेक कर लो। क्या मांग रहे हो तुम? 180। दांतों में क्या है? दांतों में अभी खीरा है 1,80,000 माशाल्लाह। ये आप चेक कर लें, इसका वज़न भी देख लें, खूबसूरती चेक कर लें, मज़ीद भी प्यार मोहब्बत हो जाएगा। फाइनल कितने तक बढ़ सी? 55। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0340 33 29 101। 1,55,000 भाई कह रहा है माशाल्लाह। अभी दांतों में खीरा है। ये देखें ना, ये ब्रीडर क्वालिटी के हैं, अच्छी नस्ल में जो होते हैं माशाल्लाह। ये जोड़ा चेक कर लें। क्या मांग रहे हो जोड़ी का? फाइनल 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 2 लाख में ये चेक करें। ये भी अच्छी क्वालिटी के हैं, कीमत थोड़ी सी ज़्यादा कर रहा है, मज़ीद प्यार मोहब्बत हो जाएगा। मोबाइल है थोड़े को? मोबाइल है? हाँ, नंबर दसो। 0321 21 68 73 68 73 350। 350। अच्छा, अगर कोई सारा देखने वाला रब्ता करे तो फाइनल कितने दे सो? दूर है फाइनल फाइनल है काम नाती सन ना। 2 लाख में भाई फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। ये चेक कर ले, नकोड़े भी देख रहे हैं इनके माशाल्लाह। रेट थोड़ा सा कैसा है वो आप दोस्तों ने कमेंट्स करके बताना है मुझे, कि मुझे तो ज़्यादा लग रहा है रेट मेरा भाई। 2 लाख कह रहे हैं। ये चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई? क्या मांगे भाई? फाइनल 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 35,000 में। ये देखें, ये नॉर्मल क्वालिटी के हैं। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 600 पूरा 1924 ये भाई का नंबर है। और ये भी बड़ा मुंदरा है माशाल्लाह। ये चेक कर लें। क्या मंगी पैसे उतर? ये देखिए माशाल्लाह। क्या मंगी पे? फाइनल फाइनल 60,000 में। ये आप चेक कर लेना। ये भी वज़न के हिसाब से भी अच्छा है माशाल्लाह 60,000 में, लेकिन क्वालिटी में थोड़ा सा उससे नॉर्मल में आ रहा है। मोबाइल है चाचा तेरे को? मोबाइल है? मोबाइल नंबर दसो। 34 716 80 90 716 80 90 ये भाई का नंबर है। इस पर आप रब्ता करें। ये क्वालिटी के पैसे होते हैं। जो पहले चेक करवाए, जिसका 2 लाख मांग रहा था, वो थोड़ा ज़्यादा डिमांड कर रहा था। अच्छा माशाल्लाह, ये दाना चेक कर लें। क्या मंगी पैसे उतरे ना? फाइनल फाइनल 80,000। डंडे क्या है? अभी 2 दांत है, 80,000 में कह रहा है। ये आप चेक कर लें। मोबाइल नंबर बता दें अपना। मोबाइल कोई नहीं, मोबाइल नंबर भाई के पास नहीं है। तो इंशाल्लाह से मज़ीद भी आपको और भी चीज़ें चेक करवाते हैं। मंडी भरी हुई है। ये सारे आप चेक कर लें। ये नॉर्मल क्वालिटी के आ रहे हैं। ये देख लें, ये काटू माल है। ये गुजरावाली के लिए जो व्यापारी हैं वो ले जाते हैं। नॉर्मल हिसाब के हैं सारे। अच्छा माशाल्लाह, ये दाना चेक कर लें। क्या मंगी पिछले उतरे ना? है 45,000 फाइनल फाइनल 40,000 में। ये आप चेक कर लें। बाकी इंशाल्लाह नंबर वगैरह आपको लेके देते हैं भाई का। मोबाइल नंबर दसो अपना। 0336 63 95 178 178 ये भाई का नंबर है। अच्छा माशाल्लाह, बकरों के भी आपको रेट वगैरह चेक करवाते हैं। इसमें किस क्वालिटी के बकरे आए हुए हैं ये आप चेक कर लें। माशाल्लाह खूबसूरत दाना है ये। क्या मांग रहे हो इसका? हाँ, इसका अलग 170। फाइनल कितने तक बनेगा? धंधे क्या है? अभी 2 दांत है। 1,60,000 भाई फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। चीज़ आप चेक कर लें। और दूसरा ये वाला कितने का है? फाइनल फाइनल ये दांतों में क्या है? ये भी 2 दांत में है और ये वाला भी 2 दांत में है। ये आप चेक कर लें। मज़ीद नंबर इंशाल्लाह आपको लेके देते हूँ। प्यार मोहब्बत हो जाएगी। ये क्वालिटी आप चेक कर लें इसकी माशाल्लाह। लंबी पूंछ में आ रहा है। ये चीज़ देखिए। मोबाइल नंबर बता दे भाई अपना। 7876 ये भाई का नंबर है। इस पर आप रब्ता करें। इंशाल्लाह कॉल करेंगे तो मज़ीद प्यार मोहब्बत जो होती है वो कॉल पे हो जाती है। ये चीज़ चेक करें। क्या मांग रहे हो भाई?
110 फाइनल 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 जितने का आपने बेचना है? 95 95,000 का भाई कह रहा है माशाल्लाह। दूसरी साइड से भी आप चेक कर लें। दांतों में क्या है? 2 दांत 2 दांत है। 2 दांत है। मज़ीद प्यार मोहब्बत हो जाएगा। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 047 52 81 290 290। प्यार मोहब्बत तक कितने तक दे देंगे जो दोस्त आपसे रब्ता करेगा? बस 90 का फाइनल 90 का 90,000 का भाई फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। ये छोटे गुलाबी पट्टू की पूरी लाट मौजूद है। 2 4 5 दाने। क्या मांग रहे हो पाँचों का? महंगे 18 फाइनल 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 25 हज़ार के हिसाब से ये फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। आप चेक कर लें और मोबाइल नंबर इंशाल्लाह आपको लेके देते हैं। सारी फीमेल हैं। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0 ये भाई का नंबर है और माशाल्लाह ये दाना चेक करें। क्या मांग रहे हो? 80,000 फाइनल फाइनल 70,000 70 डंडे क्या है? खीरा है अभी खीरा है। 70,000 भाई कह रहा है कि फ़ाइनल बन जाएगा माशाल्लाह। ये चीज़ है। मोबाइल नंबर बता दे भाई अपना। 0 85 98 724 724 ये भाई का नंबर है और माशाल्लाह कुछ दाने अच्छे भी आ रहे हैं। ये आप चेक करें। क्या मांग रहे हो भाई इसका? फाइनल फाइनल 90,000 में। दांतों में क्या है? दांतों में अभी खीरा है माशाल्लाह। ये आप चेक कर लें। और दूंगा थी अभी धुंधा हो रहा है फ्रेश। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 17 69 20 776 776 ये भाई का नंबर है। आज की वीडियो का अख्ताम करते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।